बच्चों का ख ग लंडा। इसमें कवि कहना चाहता है लड़कों को चूत मांगनी नहीं आती। सर 1 मिनट इसे लगा दो। अगर सीधी उंगली से घी ना निकले तो घी खत्म चूतियो। मैडम पीछे हो जाओ, ब्रा में तेल घुस जाएगा। गिल्लू साड़ी से ऊपर चढ़ के नाभि में मुठ मार के बिकनी खोल के लेखिका के कंधे पे बैठ जाता था। पानी पी ले यार।